यज्द शहर असफहान से 270 किलोमीटर जुनूब मशरक में वाक़ है सन 2017 से तारीखी शहर यजद को यूनेस्को ने आलमी सका वर्षा के तौर पर तस्लीम किया है अपने सहराई माहौल की वजह से यजद का एक मुनफरद फारसी ने तामीर है ये शहर जरतश्ती आग के मंदिरों हौजों जेर जमीन पानी के कारेजों फारसी दस्तकारी हाथ से बने हुए कपड़े और रेशम की बनाई के लिए भी बहुत मशहूर यज्द को साइकिलों के शहर के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहाँ की साइकिल सवारों की पुरानी तारीख है और ईरान में फीकस साइकिलों की सबसे ज्यादा तादाद भी इसी शहर में बताया जाता है कि ईरान में साइकिल कल्चर की इब्तदा गुजश्ता सदी में यूरोपी जायरीन और सयाहों के साथ रबते के नतीजे में यज्द में हुई यजद के शुमाल में 12 किलोमीटर दूर आसार क़दीमा के शवाहद से पता चलता है कि ये इलाका तकरीबन 3000 साल से आबाद है फारस पर मुसलमानों की फ़तह के बाद बहुत से जरतुश्ती पड़ोसी सूबों से यजद की तरफ हिजरत कर गए महसूल अदा करने की शर्त पर यजद को उसकी फतह के बाद भी जरतुश्ती रहने दिया गया और इस्लाम आहिस्ता आहिस्ता शहर में गालिब मजहब बन गया अपने दूर दराज सहराई महल्ले वक़ू और रसाई की दुश्वारी की वजह से यज्द बड़ी लड़ाइयों और जंग की तबाही से काफी हद तक महफूज रहा मिसाल के तौर पर ये मंगोल हमले के दौरान फारसी सल्तनत के दीगर हिस्सों में तबाही से भागने वालों के लिए एक पनागा थी सन 1270 में मार्को में मार्कोपोलो ने इस शहर का दौरा किया उसने शहर की उम्दा रेशम की बनाई की सन्नत पर तबसरा किया मार्को पोलो की किताब द ट्रेवल्स ऑफ मार्को पोलो में उसने यस्त को इस तरह बयान किया है ये एक अच्छा और उम्दा शहर है और इसमें तिजारत का बहुत बड़ा जखीरा है यहाँ एक मखसूस रेशमी कपड़ा तैयार किया जाता है जिसे सौदागर बेचने के लिए दूर दूर जाते हैं जब आप मजीद सफर करने के लिए इस शहर से निकलते हैं तो आप सात दिन तक अजीम मैदानों पर सवार होते हैं सिर्फ तीन जगहों पर आपके इस्तेबाल के लिए पड़ाव आता है रास्ते में खजूरे पैदा करने वाले बहुत से दरख्त हैं जिससे कोई भी आसानी से गुजर सकता है और उनमें तीतर और बटेर हैं और दीगर शिकार की कसरत है इन मैदानों ब्याबानों और कुछ दरख्तों के बाद अब एक उमदा बादशाही में पहुंचते हैं जिसे किरमान कहते हैं तकरीबन 800 साल पहले मार्कओपोलो ने इस इलाके का जो नक्शा खेचा था आज भी ये इलाका बिल्कुल यही मनाजिर पेश करता है सफियों के दौरे हुकूमत में कुछ लोग यज्द से हिजरत करके एक ऐसे इलाके में आबाद हुए जो आज ईरान और अफगानिस्तान की सरहद पर वाक़ है आज भी इस इलाके के लोग यज्द के लोगों जैसे लहजे में बात करते हैं स्द के बारे में एक काबिल जिक्र चीज उसकी खानदानी सकाफत है ईरान की नेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सिविल रजिस्ट्रेशन के सरकारी अदादोशुमार के मुताबिक यस्त का शुमार उन तीन शहरों में होता है जहां तलाक की शरह सबसे कम है यस्त के लोगों की अक्सरियत फारसियों की है वो उस लहजे के साथ फारसी बोलते हैं जो तेहरान के फारसी लहजे से मुख्तल है यज्द में लोगों की अक्सरियत शिया मुसलमानों की है यज्द एक मजबूत मजहबी रवायत पसंद और कदामत पसंद शहर है शहर की मुत्द रवायात में मुस्लिम परेड और इज्तिमा हैं जो बुनियादी तौर पर अहम इस्लामी शहदा और दीगर अहम शख्सियात की तरफ से पेश आने वाले वाकयात की याद में मुनदद किए जाने वाले आजादारी के जुलूस हैं। शहर में जरतुश्तियों की भी काफी आबादी है एक जमाने में यहां नस्बता बड़ी यहूदी बरादरी थी ताहम इसराइल की तख्लीक के बाद बहुत से लोग मुख्तलिफ वजूहात की बना पर वहां मुंतकिल हो गए इसराइल के साबिक सदर मोशे का तस्सु उसकी एक मिसाल है यज्द ईरानी फन ने तामीर का एक अहम मरकज है अपनी आबो हुआ की वजह से उसके पास दुनिया में कनात यानी जेर जमीन पानी की फराहमी के निजाम के सबसे बड़े नेटवर्क्स में से एक है और यासदी कनात बनाने वालों को ईरान में सबसे ज्यादा हुनरमंद समझा जाता है इंतहाई सख्त गर्मियों से निपटने के लिए यज्द में बहुत सी पुरानी इमारतों में शानदार विंड टावर्स और बड़े जेर जमीन इलाके बनाए गए ये शहर यह शहर यकचालों यानी कुदरती फ्रिज के लिए भी मशहूर है जो करीबी पहाड़ों में ग्लेशियर्स से हासिल होने वाली बर्फ को जखीरा करने के लिए इस्तेमाल होते थे जरतुश्त के मरकज के तौर पर यज्द का वर्षा भी अहम है मुजाफात में एक टावर ऑफ साइलेंस है और शहर में एक आतिशकदा है जिसमें आग लगी हुई है चार सौ सत्तर ईस्वी से मुसलसिल जलती आ रही है यज्द में जरतश्ती आबादी तकरीबन दो से चार लाख है सदियों से अपने रेशम और कालीन के मैार के लिए मशहूर शहर यज्द आज ईरान के टेक्सटाइल के सनती मराकज में से एक है सीरामिक्स और तामीराती सामान की एक काबले जिक्र सनत के अलावा मुनफरिद मिठाइयों और जेवरात की सन्नत भी यहां पाई जाती है यज्द ईरान में फाइबर ऑप्टिक्स बनाने वाली सबसे बड़ी कंपनी का शहर है यजद ने अस्सी की दहाई से अपने सनती शुबों को वसत दी है कम अज कम तीन अहम सनती इलाकों के साथ जिनमें से हर एक में सत्तर से ज्यादा मुख्तलिफ कारखाने हैं यज्द ईरान के तकनीकी लिहाज से सबसे तरक्की याफ्ता शहरों में से एक बन गया है आज का सफर हमने यज्द से शुरू किया था और कुंभ से होते हुए हम अब तकरीबन तबरेज पहुंच चुके हैं आज का सफर 1100 किलोमीटर तवील था और ये मसाफत हमने तकरीबन 14 घंटों में तय की तब्रेज भी बहुत खूबसूरत और तारीखी शहर है जिसकी तारीख हम अगली टाइम लैब्स में बताएंगे अगर आप पाकिस्तान से तुर्की के इस सफर के वीलाग्स देखना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके वीडियो देख सकते